हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। ये देखिए यहाँ पे दो कबूतर के छोटे छोटे बच्चे हैं जो यहाँ पे छुप के बैठे हुए हैं। कुछ दिनों पहले जो आंधी तूफान आया था उसमें इनके घोंसले डैमेज हो गए थे और कुछ अंडे भी डैमेज हुए थे। तो ये कबूतर के बच्चे बच गए हैं जो यहाँ पे छुप के बैठे हुए हैं। इनको अभी सही से उड़ना भी नहीं आता, तो ये इसलिए यहाँ पे छुप के बैठे हुए हैं। ये देखिए दो छोटे छोटे कबूतर के बच्चे कैसे गमलों में छुप के बैठे हुए हैं यहाँ पे।